मनुष्य स्वयं को समझता है गुणों की खान सज्जन फूल क्यों तोड़ते हैं पूजा के लिए पोते शब्द का अर्थ है पुत्र का पुत्र असमान आचरण करने वाला अनादार के पात्र बनते हैं कथनी और करनी में सदैव समानता रखनी चाहिए प्रश्न एक ब वाक्य कौन किसे कहता है लिखिए पूजा के लिए फूल तोड़ रहा हूं तख्ती लगाने वाले सज्जन लोगों से कहते हैं भाई साहब बस में सिगरेट पीना मना है एक यात्री बस कंडक्टर से कहते है तुम्हारे पिताजी से क्यों कि मैं मकान का किराया लेने आया हूँ कहो कि मैं मकान का किराया लेने आया हूँ प्रश्न अ परिच्छेद को ध्यान से पढ़कर प्रश्न के सही विकल्प चुनकर जो तुम्हारे बॉक्स में निशानी करवा है तो वाची समय के सदुपयोग का सीधा साधा अर्थ है उचित समय पर उचित कार्य करना टालम टोल करने की आवश्यकता किसे नहीं पड़ती समय के पाबंद व्यक्ति को મનુષ્યને સમય કો ક્યાં માના હે સચા ગુરુ એ પરિચ્છેદ આત્મસંતોષ મિત્રો તમારે તમામ જોતા હોય ખાસ કરીને ગણિત છે વિજ્ઞાન છે અંગ્રેજી છે બરાબર આ બધા વિષયના વિડિયો લેક્ચર તમારે જોતા હોય તો આપણે વેદ ડિજિટલ એજ્યુકેશન નામની એપ્લિકેશન જે ગુગલ પ્લે ઉપર કે જ્યાંથી તમે ગેમ

प्रश्न बे ब परिच्छेद के आधार पर प्रश्नों के उत्तर दीजिए समय के अलावा क्या क्या वापस नहीं आ सकता है तो विद्यार्थी मित्रों आज वीडियो पोस्ट कर कर सरलता लखी सक सो बुद्धिमान व्यक्ति क्या करता है समय की व्यावहारिक मान्यता क्या है गद्यांश को उचित शीर्षक दीजिए समय का महत्व समानार्थी शब्द लिखिए टालमटोल घालमेल शिक्षक गुरुजी अध्यापक निकम्मा बेकार लक्ष्य ध्याय વિરોધી શબ્દ સદુપયોગ દુરુપયોગ આરંભ અંત સંતોષ અસંતોષ ગુરુ શિષ્ય ત્યાર પછી પ્રશ્ન ત્રણ છે જેમાં તમને ફરી પાછું કીધેલું છે કે જે પરિચ્છેદ છે એને તમારે ફરીથી લખવાનો છે તો તમારે જોઈ જઈને લખવાનો છે વિદ્યાર્થી મિત્રો ત્યાર પછી છે પ્રશ્ન ચાર પ્રશ્નો કે ઉત્તર લખીએ બરસાત કે મોસમ મેં પૌધે લગાને ક્યાં ફાયદા હોતા હૈ બીજું ઈશ્વરને મનુષ્ય કો કિન ગુણો સે સવારા હે पर वीडियो पोस्ट करता जाओ अनलग तो जाओ तो न थाता ने पीडीएफ तुम्हारे तो ज्योति हुई तो मैं किदवे प्रमाणे एप्लीकेशन में थी मिली जेसे बाग में टहलने से क्या लाभ होता है मकान मालिक क्यों हंसने लगा बराबर प्रश्न चार ब प्रश्नों के उत्तर लिखे पेलू फूल सबको अच्छे क्यों लगते हैं ત્યાર પછી બીજો સવાલ છે ધુમ્રપાન વર્જીતે वाक्य कहां-कहां पर लिखा होता है ततीजु आप किन किन जगहों पर कतार में खड़े रहते हैं लाइन में हम हसी के पात्र कब बनते हैं गलत ढंग से काम करने से क्या होता है सम्मान पाने के लिए आप क्या क्या करेंगे प्रश्न पांच नीचे दिए गए विराम चिन्हों का प्रयोग इकाई के जिस वाक्य में हुआ हो इसे दो दो वाक्य ढूंढकर लिखिए पूर्ण विराम ईश्वर ने मनुष्य को अन्य प्राणियों से श्रेष्ठ बनाया है मनुष्य के कई गुणों से सवारा है अर्धविराम आदर्श की बात तो करते हैं पर उन्हें अपनाते नहीं एक दिन की बात है जब बिजली के बिल जमा करने योजक चिन्ह मोहल्ले के लोग सुबह शाम पार्क में टहलने लगे जाते जाते सब उसको पढ़ते कोई भी फूलों को नहीं तोड़ते आ योजक चिन्ह आर्धविरा पूर्ण विराम अवतरण चिन्ह बस में लिखा है धूम्रपान करना धूम्रपान करना निषेध है सज्जन ने कहा मुझे ज्यादा समय तक थोड़े रुकना है मैं तो सामान लेकर अभी चला जाऊंगा प्रश्न सूचक चिन्ह फूल सबको अच्छे क्यों लगते हैं लोग कहाँ कहाँ कतार में खड़े होते हैं? पांच नीचे दिए गए वाक्य में सही स्थान पर उचित विराम चिन्ह लगाकर वाक्य फिर से लिखिए युधिष्ठिर भीम अर्जुन नकुल और सहदेव पांच पांडव थे युधिष्ठिर भीम अर्जुन नकुल और सहदेव पांच पांडव थे वेदांत कलकत्ता चला गया है वेदांत कलकत्ता चला गया है पूर्ण विराम कौन कहता है कि भारत विज्ञान में पीछे कौन कहता है कि भारत विज्ञान में पीछे है राधा कृष्ण नाच रहे है चाणक्य ने कहा मैं तुम्हारी रक्षा करूंगा चाणक्य ने कहा मैं तुम्हारी रक्षा करूंगा शब्दों को उचित क्रम में रखकर अर्थपूर्ण वाक्य लिखिए जब सच्चाई पता चलती है तो वह पछताने लगता है फूल तोड़ना मना है परिवार वाले स्नेह की वर्षा से मन को गुदगुदाते हैं राम लक्ष्मण और सीता वन में गए पुस्तकालय का उपयोग करके कहावतों का अर्थ लिखिए चोर चोर मसो मोह शेर भाई एक जैसे लोग एक साथ रहते एक पंथ दो काज जान बची लाखों पाए दीवार के भी कान होते हैं जिसका खाए उसका गाए छोटा मुंह बड़ी बात कहावतों के अर्थ के उचित विकल्प चुनकर तुम्हारे बॉक्स में खरा निशानी करवानी छे गुरु गुड चेला चीनी गुरु की योग्यता चेले से बढ़ जाना जान है तो महान है गुरु गुड चेला चीनी तो जान बचाना प्रथम कर्तव्य है तिराग चिराग तले अंधेरा गुणी के अघर अवगुणी जैसी करनी वैसी भरनी उपरोक्त में से एक भी नहीं नेकी और ओर पूछ भलाई करने के लिए किसी से क्या पूछना प्रश्न आठ असंगनाओ को जाति वाचक भाववाचक और समूहवाचक में वर्गीकरण कीजिए जाति वाचक हरियाली बीमार पंछी सागर आभूषण पुस्तक भाववाचक बुढ़ापा सच्चाई द्रुणा समूहवाचक गुच्छा झूठ झुंड वर्ग परिवार गिरोह रेखांकित संज्ञा के प्रकार लिखिए भगवान बुद्ध अहिंसा के पुजारी थे भाववाचक संज्ञा चारों का गिरोह पकड़ा गया समवाचक संज्ञा सागर बहुत गहरा है जातिवाचक संज्ञा गंगा पवित्र नदी है व्यक्तिवाचक संज्ञा बाजार में बहुत भीड़ है समूहवाचक संज्ञा आप लड़ाई मत कीजिए भाववाचक संज्ञा अपनी राय लिखिए आपके पिताजी झूठा बहाना बनाने को कहीं कहे तो आप क्या करेंगे क्यों तो वीडियो पोस्ट कर लिखी सको दुकानदार की जगह आप होते तो अपने बेटे को स्कूटर पार्क करने देते क्यों

ચાઇએ બરોબર સુધી વ્યવસ્થિત રીતે લખી નાખવાનું જોકે કમ્પ્લીટલીઓ પોસ્ટ કરી લાભ તો વિડીયો પોસ્ટ કરીને લખી શકો છો બરાબર તો આ રીતે વિદ્યાર્થી મિત્રો સરસ મજાની જે સ્વાધ્યાય પુથિ છે સ્વાધ્ય પુથી તો આની પીડીએફ છે કે પછી અન્ય કોઈ તમારે સમજૂતીના વિડીયો જોવા હોય તો આપડી એપ્લિકેશન અત્યારે જ ડાઉનલોડ કરો તમારા મિત્રો દોસ્તો જાણ કરો ચેનલમાં નવા હોય તો ચેનલ સબસ્ક્રાઈબ કરો તો અહીંયા સુધી રાખીએ અસ્તુ જય હિન્દ જય ભારત